खोलने की कोशिश कर रहे हैं उसे। और ये खुलने वाला है। काफ़ी अच्छी पैकिंग आई है इसकी। थोड़ा टाइट है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी एक और लेयर चढ़ी हुई है, उसे भी निकाल लेते हैं हम। और ये भी निकल चुकी है। इसके ऊपर भी शायद एक और लेयर है, पॉलीथीन की एक और लेयर है। हाँ, एक और लेयर इसके ऊपर, और वो भी निकल चुकी है। अगर दोस्तों आप इसका प्राइस इंटरनेट पर चेक करेंगे तो तब मैंने मंगाया था, तब 13 और 14,000 का आया था, आप देख सकते हैं। और आपको बिलीव नहीं हो तो खुलने वाला है। इसमें पैकिंग में थोड़ी वो है, टेप लगा था। दूसरी साइड भी इसकी टेप लगा है। हाँ, और ये खुल चुका है। और निकलने वाला है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, यह रेडमी A1 ब्लैक पीस में। काफ़ी अच्छा फ़ोन है, देख सकते हैं जैसा आप। लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब गाइस।